ये घर के उगाए हुए पान के पत्ते हैं ये। और आज खांसी की दवा बनाने जा रही हूँ। ये श्यामा तुलसी है, ये महुआ है, ये वन तुलसी है, गिलोय और अपराजिता, ये हार श्रृंगार है, सॉरी, गुलाब, जिंजर, सौंफ, लौंग, बड़ी वाली पीपल, सिनेमन, कार्डमम, वाइट एंड ब्लैक पेपर, हल्दी। ये सब बनेगा गुड़ और शहद में।